जी भैया नमस्कार। कैसे मैं अलबेला जी। आज आप लोग को ऐसा मिक्सिंग लेकर आया हूँ कि जो बेसुरा सिंगर आप लोग का पास भी आते होंगे, हमारे पास भी एक बेसुरा सिंगर आए थे जिनका मैं बेसुरा गाना गाए हैं, उनको आज आप लोग का मिक्सिंग करके बताऊंगा। लेकिन कई दिन से मेरा कमेंट आ रहा था कि सर जी, जो अगर कोई सिंगर स्केल में नहीं गाना गाया तो उसमें कौन कौन सी इफेक्ट लगावे कि मेरा सारा इफेक्ट वगैरह छिपके और मेरा ऑटो टून लगाता हूँ सो ऑटो टून का स्केल में मेरा लचक आवे वोकल में। तो मैं कौन से ऐसा इफेक्ट यूज कीजूँ, उसका आप जानकारी वीडियो बनाकर डालिए। तो मैं कई दिन से वेट कर रहा था कि मेरे पास सिंगर अगर कोई बेसुरा आएंगे तो मैं उनका वीडियो मिक्सिंग करके डालूंगा और बताऊंगा। तो आज उसको हम पूरा कर रहा हूँ, क्योंकि आज मैं जब खोजा तो मेरा बेसुरा गाया हुआ एक था मेरे पास प्रोजेक्ट पड़ा, उसका मैं अभी मिक्सिंग आप लोग के सामने करूँगा और करके आप लोग का बताऊँगा। और इसी तरीके का आप लोग लगाइएगा, लेकिन जो मैं इफेक्ट लगाऊंगा वही इफेक्ट लगाइएगा, तभी ऑटो टून स्केल में चिपकेगा। और कोई आज एक नया भी ऑटो टून लेकर आया हूँ, वही ऑटो टून आप लोग डाउनलोड कीजिएगा। अगर आप लोग के पास नहीं होगा तो डाउनलोड कर लीजिएगा, बहुत अच्छा सा ऑटो टून है और ये इफेक्ट लगाइएगा तो चिपकेगा। तो कम समय में चलते हैं आपको डेस्टो मोड पे। देखिए ऑलरेडी मेरा डेस्टो मोड खुला हुआ है। तो सबसे पहले मैं क्यूएस पे देखिए आप लोग को सुना दे रहा हूँ। जब हमारा दिल था से, तो देख रहे हैं कि आप लोग गवा रखा हूँ। तो इसको मैं सबसे पहले आवाज उठाने के लिए मैं एक ले लूंगा, ये देख रहे हैं, इसको की ले लेना है, क्यू के लेके फोर कर देना है। फोर करने के बाद इसको छोड़ देना है। जब हमारा दिल था से, इसके बाद एक और ले लेना है। इसके बाद आपको ले लेना है मल्टी बैंड कंप्रेसर ले लीजिएगा आप लोग। लेने के बाद इसको थोड़ा सा ऐसे यहाँ पे कर दीजिएगा, ठीक है। ऐसे करने के बाद इसको ज़रा सुने, दो या तीन पे ऐसे कर दीजिएगा, ठीक है। तीन पे ऐसे रखिएगा। जब हमारा दिल था से, फिर उसके बाद क्या करना है आपको कि एक और इफेक्ट ले लेना है। इफेक्ट लेने का आपको इसमें जाना है, इसमें गला कवल इसको कर देना है, करला कवल छोड़ देना। इसका एक सेटिंग आता है, नॉर्मल सेटिंग बता, इसका तो बहुत बड़ा सेटिंग है, लेकिन नॉर्मल सेटिंग आप लोगों को बता दे रहा हूँ कि जो आपका वोकल में काम करने भर ही होना चाहिए, वो आपको यहाँ से थोड़ा सा लेवल यहाँ कर देना है, इसको थोड़ा सा यहाँ कर देना है। जब हमारा दिल था से, छोड़ दिल पगली छावड़ी के, जब हमारा दिल था से, हम खा के। फिर नेक्स्ट में और ले लेते हैं। नेक्स्ट में एक और ले लीजिएगा आप लोग। नेक्स्ट में आप लोग ले लीजिएगा DIR ले लीजिएगा। पगली छावड़ी के, जब हमारा दिल था फिर इसके बाद एक और ले लेना है आपको। इसको आप ले लीजिएगा। इसका भी थोड़ा सा नॉर्मल सेटिंग है, आप लोग देख लीजिए। इसको आपको थोड़ा सा नॉर्मल यहाँ कर देना है, इसको थोड़ा सा आपको यहाँ कर देना है, ठीक है। अवार्ड इसको छेड़छाड़ मत कीजिएगा। पगली छावड़ी के, जब हमारा दिल था से, छोड़ दिल पगली छावड़ी के, जब हमारा दिल था से, हम खा के। ये तो सारा इफेक्ट हम लगा दिए हैं, लेकिन अभी मेरा वोकल में लचक नहीं है और वोकल में जो स्केल में ऑटो टून लगाया जाता है वो नहीं लगाए हैं। तो सबसे पहले अब हम लगाते हैं, क्योंकि बेसुरा सिंगर गाए हुए थे, तो इसमें हम जो चीज़ इफेक्ट वगैरह यूज करेंगे कि मेरा सुर में बना दे, वो सुर में बनाने वाला इफेक्ट मैं लगा रखा हूँ। देखिए आप लोग को ये है सामने। अब मैं ऑटो टून लगाता हूँ उसमें। तो ऑटो टून सबसे पहले क्या करना है कि इसमें जाना है आपको, गला के बाद एक इसमें मेरा एक ऑटो टून है फेवरेट, ये ऑटो टून पे चिपक कर लेना है। तो करने के बाद सबसे पहले हमको देखना है कि मेरा सिंगर कितना स्पीड का गाना गाया है। तो सिंगर देखिए आपको हम बता रहे हैं कि सिंगर मेरा गाया है 148 का। तो आपको हम एक दिन बताए थे कि 80 से लेकर 150 तक अगर कोई सिंगर गाता है, 120 से लेकर 50 तक गाता है तो आपको सी माइनर, सी सर्फ माइनर, मेजर ही लगेगा। तो आज फिर आप लोग का लेकर आया हूँ कि देखिए 148 का मेरा स्पीड का है, तो इसमें मेरा ऑटो टून लगेगा सी
माइनर या मेजर मैं देख लेता हूँ। इसको टर्न स्पीड के देखिएगा, फुल कर दीजिएगा आप लोग, ठीक है। टर्न स्पीड को फुल कर दीजिएगा, इसको आप फुल कर दीजिएगा, इसको आप फुल कर दीजिएगा, इसको आप फुल कर दीजिएगा। बाकी इसको छेड़छाड़ आप लोग नहीं कीजिएगा। मैं देखता हूँ ऑटो टून खींच रहा है, क्या ना होगा तो फिर मेजर लगाऊंगा। पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, छोड़ दिल पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, हम खा के मेजर लगेगा, माइनर नहीं लगेगा, मेजर लगेगा। तो आप लोग सी मेजर लगा, क्योंकि सी मेजर माइनर ही हम बताए थे कि आप लोग अपना हिसाब से देखकर लगा लीजिएगा। तो ये ऑटो टून है, बहुत अच्छा ऑटो टून है। अगर आप जो इफेक्ट लगाया हो, इफेक्ट लगा करके ऑटो टून लगाते हैं, बेसुरा सिंगर जितना भी बेसुरा से बेसुरा हो, अगर इस तरीका का आप लगाते हैं तो बहुत बेहतरीन आपका एकदम वोकल मिठास बना देगा। अब चलिए इसको हम पूरा सुनाते हैं आपको। पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, छोड़ दिल पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, हम खा के कसम छोड़ दिहने नैना मिलावल भर से। देखिए इस तरीका का आप लोग सेटिंग कर लीजिएगा। दिल पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, छोड़ दिल पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, हम खा के कसम छोड़ दिहने नैना मिलावल भर से। ये बहुत अच्छा प्यारा सा है, बहुत अच्छा चीज़ है और बहुत बढ़िया बेसुरा सिंगर के लिए लगाइएगा तो अच्छा लगेगा। तो चलिए अब एक डिले मैं ले लेता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी मेरा मिक्सिंग हो गया है। अब डिले वगैरह लगा लेता हूँ। तो डिले वगैरह अपना कुछ भी जो पसंद चीज़ लगाते हैं आप अपना लगाइएगा। जो मैं लगाता हूँ उसे हमेशा आप लोग को बताता हूँ कि मैं जो डिले यूज करता हूँ वो डिले मैं करता हूँ। अब अपना करते हैं, अपना कीजिए। आज स्टूडियो का सेटिंग करूँगा, क्योंकि आज स्टूडियो लगाता हूँ आप लोग का सामने। तो स्टूडियो में आपको मैं 1/32 लगा देता हूँ। इसको आपको लगा देता हूँ 30। इसको भी लेता हूँ 1/, चलिए 1/32 इसको भी ले लेता हूँ। 1/32 ले लेता हूँ। इसको भी ले लेता हूँ 30। इसको ले लेता हूँ मिक्स को 20। इधर भी मिक्स के ले लेता हूँ 30। और इसको आपको छोड़ छाड़ देना है, कुछ छेड़छाड़ नहीं करना है। उसके बाद एक और इफेक्ट चैनल में जाना है। इफेक्ट में गया के बाद आपको ले लेना है रिवर्ब। तो रिवर्ब आप ले लीजिएगा ए। इसके बाद इसको भी छेड़छाड़ नहीं करना, छोड़ देना है। इसके बाद इधर आइएगा। इधर आने के बाद यहाँ स्टूडियो डिलो है, तो स्टूडियो डिलो पे क्लिक कीजिएगा और यहाँ अपना हिसाब से देख लीजिएगा कि क्या मेरा -32। इसको देख लीजिएगा आप लोग कि -21.32। पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, छोड़ दिल पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से। अब ट्रैक से हम बजा कर देखते हैं कि ऑलरेडी मेरा गाना मिक्सिंग हो चुका है। देखिए जरको नहीं ऑटो टून खींचेगा, कहीं नहीं भागेगा, तो चिपका रहेगा, देखिएगा। छोड़ दिल पगली छावड़ी के, छोड़ दिल पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, छोड़ दिल पगली छावड़ी के जब मार दिल था पड़ से, हम खा के कसम छोड़ दिहने नैना मिलावल भर से। मतलब देखिए अभी कितना बढ़िया चिपका गया। किधरों अगर ऑटो टून आपको चिपा भाग रहा है तो बताइए कि भैया अभी भी ऑटो टून इधर खींच रहा है, क्योंकि एकदम बेसुरा सिंगर का गाया हुआ है। कोई सुर में नहीं, कोई स्केल में, कोई बीट पे नहीं है। इसको मैं काट के सटाया हूँ, चिपकाया हूँ, बढ़िया से बनाया हूँ। तो देखिए इसमें जरको नहीं भागेगा। अगर कहीं बेसुरा अगर सिंगर गा देता है, बीट से भाग कर गाता, तो उसको आपको लेवल को चिपकाना पड़ेगा। अपना हिसाब से देख लीजिएगा। अगर उसका भी कहिएगा तो मैं अगर नेक्स्ट वीडियो में बना कर डाल दूंगा आप लोग का। तो इस तरीके का आप लोग लगाइए। अगर आपका बेहतर हमारा काम किया हुआ बहुत अच्छा आपको समझ में लगा होगा, अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ कमेंट में लिखिएगा। और अगर अभी तक हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी बजा के फ्रेश हो जाए, क्योंकि मैं एक से एक मिक्सिंग का जानकारी आप लोग लेकर आते रहूँगा इस चैनल से। और मैं बार बार आप लोग को बता रहा हूँ कि मेरा कमेंट जितना आएगा उतना मेरा उत्साह बढ़ेगा, उतना ही आप लोग का हम एक से एक मिक्सिंग वीडियो बनाकर डालेंगे। तो इसी तरह से आप अलवेला स्टूडियो में जुड़े रहिए।
बहुत बहुत धन्यवाद इतना कीमती समय देकर ये मिक्सिंग सीखे इसके लिए।